दोस्तों आज हमारे पास लेक्सिस LX 570 है। ये इंजन क्रैंक भी नहीं हो रहा है, स्टार्ट भी नहीं हो रहा है, तो इसका स्टार्टर में मसला था। इसका स्टार्टर में मसला निकल आया। अब स्टार्टर हमने निकाल दिया है। अभी देखते हैं इसका ये वायरिंग है, इसको चेक करते हैं। ये स्टार्टर का लोकेशन है, हमने स्टार्टर निकाला, तो अभी हम चेक करते हैं कि स्टार्टर को कैसे चेक करते हैं। डाल के जा रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं स्टार्टर बिल्कुल ख़राब है, इसका सोलेनॉइड स्विच ख़राब है। अभी डायरेक्ट हम इसको घुमाते हैं, डायरेक्ट घुमा है, तभी हम चेंज करते हैं इसका सोलेनॉइड स्विच। ये सोलेनॉइड स्विच ख़राब है। अभी ये हमारे पास है लेक्सिस RX का स्टार्टर है, मेरे ख्याल से यूज़ वन। इसका सोलेनॉइड खोलेंगे, इसमें फिक्स करेंगे और फिर चेक करेंगे। इसमें 10 मिलीमीटर के 2 नट है। इसमें अभी फिक्स करने वाले हैं ये स्विच। ये सोलेनॉइड स्विच है, खोल दिया। अभी इसको इसमें फिक्स करते हैं और इसको चेक करते हैं। तो अभी सल्व बिल्कुल सही काम कर रहा है। इसको अभी देखते हैं गाड़ी के अंदर लगा के, अभी तो चेक करते हैं, गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। स्टार्टर लगाया, फिक्स किया, अभी देखते हैं स्टार्ट करते हैं गाड़ी को। पहले स्टार्ट नहीं हो रहा था, क्रैंक नहीं हो रहा था। गाड़ी स्टार्ट हो गया है। वीडियो देखने का शुक्रिया, थैंक यू।